रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूल करीम हम सभी इस बात से वाकिफ हैं और हमने ख़ुद भी तजर्बा किया हुआ है देखा हुआ है कि कितने बड़े बड़े जानदार वहशी जानवर इंसान उन्हें सधा लेता है ख़ास तौर पर थाईलैंड के जंगलों में और इंडिया में आपने देखा होगा कि हाथी के ज़रिए वो बड़े बड़े शह काटे हुए दरख्तों को एक जगह से दूसरी जगह हाथी अपने सूंड में उठाकर उनको ट्रांसपोर्ट करते हैं ले जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह सर्कस में देखा होगा आपने कि शेर और हाथी किस तरह एक आदमी के इशारे पर उसका हुक्म मानते हैं बचपन में हमने खुद कराची के चिड़ियाघर में हाथी पर सवारी की है ये किस तरह मुमकिन हुआ एक ऐसे ऐसे वहशी जानवर इंसान के कब्जे में आ जाते हैं अल्लाह ताला ने कुरान में एक जगह फरमाया वमा तुम मिनल जवारे है मुकल्बीना तोाकोल्लाम तुमवार तो यह अल्लाह शिकारी जानवरों के मुतालिक फरमाया और ये इन सब जानवरों पर भी मोहित होगा अल्लाह ने फरमाया जो तुम उन्हें सिखाते हो वो हमने तुम्हें बताया है कि किस तरह सिखाओ अल्लाह पर, यानी ये सलाहियत अल्लाह ने इंसान को बताई ये इंसान का अपना कमाल नहीं है कि ऐसे ऐसे जानवरों को वो काबू कर सकता अल्लाह ताला ने हमें ये इलम दिया कि हम उन जानवरों को सिधा कर अपने कहने पर अमल करवाते हैं ये बिल्कुल उसी तरह है जब हम सफ़र की दुआ पढ़ते हैं सुबह सख्ल हाजा व माकन्नाकर मेरे रब तेरी तारीफ है कि तूने इस सवारी को हमारे लिए मुस्कर कर दिया ये सवारी तो अब आई है हमारे पास ये भी मुशर है कि लोहे की मशीन आपके कहने पर इधर मुड़ती है उधर मुड़ती है रुक जाती है यह आपकी सवारी है मगर इसमें जान नहीं है यह मशीन है मगर फिर भी अल्लाह ने इसे हमारे लिए मुशक्तर किया वो कानून बनाया जिसके तहत हम इन्हें चलाते हैं रोकते हैं मोड़ते हैं इससे पहले जो सवारी थी वो जानवरों की थी घोड़ों की थी हाथियों की थी उन पर लोग सफर करते थे अल्लाह ही ने मुशर किया उनको हमारे लिए अल्लाह ने अल्लाह ने फरमाया ये मैंने तुम्हारे दिमाग में डाला है कि किस तरह इन जानवरों को सिधाओ सिखलाओ फिर ये तुम्हारे कहने पर अमल करेंगे याद रखिए ये सब जानवर हैं ये बेजबान हैं। मगर जब हम इन्हें सिखाते हैं तो ये हमारे कहने पर अमल करते हैं अब आ जाइए सूरा वल आदि आपने पढ़ा होगा आज का हमारा मौजू वो छो सूरा आदियात की चार पांच पहले आयत हैं जो अल्लाह सुबहाना ने फरमाई पहले फरमाया वल आ वभा आते दबा अल्लाह पर अल्लाह ने कसम खाई है उन घोड़ों की जो धूल उड़ाते हैं अंदाजा लगाइए एक घोड़े के ऊपर एक ही आदमी बैठा हुआ होता है और वही आदमी उस घोड़े का सवार है अब उसे वो कहीं भी ले जाए चाहे अल्लाह ने कहा ये घोड़े भाग रहे हैं हाँप रहे हैं इस वक्त थक चुके हैं मगर फिर भी भाग रहे हैं क्योंकि इनकी पुष्प पर जो बैठा है वो इनका मालिक है उसने सिधाया है इनको इसके मुंह में उसकी बाघ है ये थका हुआ है झाग आ गए इसके मुंह के ऊपर मगर फिर भी भाग रहा है ये, तो फलमूरी आते कधा वो कहीं भी भगाया अब वो पहाड़ी पर ले आया इन्हें पत्थरों पर भाग रहे हैं ये इतनी तेजी से भाग रहे हैं कि इनके सुमो के नीचे जो नाल लगे हुए हैं पत्थरों पर जब पड़ रहे हैं तो चिंगारियां उठ रही हैं फल मुगीर आते सुबह वल आदि आते तब फल मुरी आते कदहा फल मुगीर आते फल मुगीर आते सुबह अब वो टाइम भी नहीं देखते अल्लाह सुबह जब दुनिया सोई पड़ी है ये जानवर अपने मालिक के कहने के ऊपर अलग सुबह भी जहाँ ये ले जा रहा है वहां अपने मालिक के कहने पर अमल कर रहा है और फिर फरमाया कि यह अपनी जान की परवाह भी नहीं करता अगर जंग है तो ये घोड़ा अपने मालिक के कहने पर जंग में भी कूद पड़ता है हालांकि सामने उसे पता है कि किसी वक्त भी कोई नेजा इसके सीने में पे हो सकता है मगर ये फिक्र नहीं करता अपनी जान की भी फिक्र नहीं करता बेजबान है ये मगर अपने मालिक के कहने पर अमल कर रहा है पढ़िएगा कभी वाला दिया तीसरे सिपारे की मेरे ख्याल अलम तारा से पहले तीसरी या चौथी सूरत है गौर करना कभी मेरे भाइयों मेरे दोस्तों मेरी बहनों पढ़ कर देखो अल्लाह क्या कह रहा है ना और ये बात करने के बाद जब अल्लाह ने बताया ये हाँप रहे हैं भाग रहे हैं धूल उड़ा रहे हैं ये इतनी तेजी से भाग रहे हैं एक घोड़ा भी अगर है तो इतनी तेजी से भाग रहा है कि अगर खाली जमीन पर भाग रहा है तो धूल उठ रही है पत्थरों पर चिंगारियां उठ रही हैं सुबह का वक्त है फिर भी भाग रहा है जहां भी ले जाओ और फिर अल्लाह ने आखिर में अल्लाह ने लकनूद वह इन नल्ला फिर इंसान को कहा अल्लाह ताला ने और इंसान में भी उन लोगों को जो अल्लाह ने फरमाया कि मेरा कलमा पढ़कर मुझ पर ईमान लाते हैं अल्लाह ने फरमाया फरमायाब ही लकन ए इंसान को बहुत ना शुक्र है और तू खुद शाहिद है इस बात पर इन छोटे से जुमलों में अल्लाह रबुलजत ने कितना बड़ा पैगाम डिलीवर किया हमारे लिए ना कि गौर करो इन घोड़ों पर कि जो अपने मालिक के कहने के ऊपर अपनी जान की भी परवाह नहीं करते टाइम भी नहीं देखते कभी इनकार नहीं कहते कि सुबह का वक्त है अभी हमें आराम करने दो अभी हम नहीं उठेंगे तुम्हारे कहने पर नहीं जागेंगे हम नहीं भागेंगे ना तुम्हें सवार करके कहीं ले जाएंगे ना ये इनकार करते हैं कि पत्थरों पर हम नहीं भाग सकते और जंग में भी अगर जा रहे हैं तब भी नहीं डरते ही ये नहीं कहते कि हमारी जान का खतरा है पुराने जमाने में आपने तो पहन लिया सब कुछ हमारा सीना तो फिर भी है और घोड़े इस तरह मारे जाते थे जख्मी होते थे मर जाते थे मगर अल्लाह ने फरमाया इंसान ए, ए मुसलमान ये तेरे कहने का इनकार नहीं करते इन दल इंसान पे फरमाया कि तू बड़ा ना शुक्र है और तू खुद शाहिद है इस बात पर अंदाजा लगाइए जो घोड़े थे इस सारी फर्मा बरदारी के सिर्फ अपने थान पर बांध कर इनको घास भूस खिलाता है चारा खिलाता है और इनकी निगदाश्त करता है सिर्फ ये चीज अंदाजा लगाइए उस खाने के लिए वो घोड़े इतने एहसानमंद हैं कि अपनी जान की बाजी लगा देते हैं इंसान के लिए ना फिर अल्लाह ने फरमाया इंसान तू तो बड़ा ना शुक्र है तू इन घोड़ों से भी नहीं सीख सका कुछ सबक तेरी घास खा कर ये कितने वफादार हैं और तू हमारा सब कुछ खा रहा है कितनी नेमतें दी है हमने तुझे गौर कर जरा वाहनताउ तू नमत अल्लासूहा तो नाशुकर इंसान ना शुक्र मुसलमान अगर तू इन मेरी नेमतों को गिनना चाहे तो नहीं गिन सकेगा तू इतनी नेमतें मैंने निशावर हैं तुझके तो ऊपर मगर तू बड़ा ना शुक्र है और तू ये पता है कि तू ना शुक्र है गौर करें मेरे भाइयों मेरे अज़ीज़ों कि अल्लाह की कितनी नेमतें हमारे ऊपर जिन्हें हम गिन भी नहीं सकते सेहत तंदुरुस्ती माल दौलत औलाद देखने वाली आंखें सुनने वाले कान खूबसूरत जिसम ये सब कुछ जिसने दिया आज जिस नेमतें उसने दी क्या हम उन घोड़ों से भी गए गुजरे हैं कि जो सिर्फ घास का चारा खाकर अपने खालिक अपने मालिक का इतना कहना मानता है कि अपनी जान भी कुर्बान कर देता है हमारा रब तो इस बात का मुतालबा नहीं करता कि अपनी जान कुर्बान कर दें कहीं भी किसी वक्त भी वो खास अमल होगा खास बाज़ मकाम होते हैं जहाँ अल्लाह इस बात का मुतालबा करता है मगर हर वक्त तो कहीं भी मेरे अल्लाह ने सिवाय इसके कि वो अपने हुक्म का मुतालबा करता है कि तुमने खुद कहा था समय इना वाताना कि हमने सुन लिया मेरे अल्लाह और हम तेरी अताात करेंगे क्या हम अल्लाह की अतात करते हैं हम मुसलमान इतनी नमतें पाने के बावजूद कभी अल्लाह के शुक्र बंदे बने हम? कभी ये पेशानी पांच मरतबा तो छोड़ो दिन में दो मरतबा एक मरतबा तीन मरतबा हमने जमीन पर रखकर कहा कि मेरे रब तू ही बुलंद है तू ही आला है कभी रुकू में झुके कि रब अजीम तू ही अजीम है हम तेरे कहने पर अमल करेंगे मेरे भाइयों मेरे अजीजों याद रखो हम करें या ना करें ये वक्त गुजर जाएगा और फिर लौट कर कभी नहीं आएगा ये। यही वो वक्त है जिसे कार आमद बनाना है यही वो वक्त है जिसमें हमें अल्लाह की अतात करके ये साबित करना है कि मेरे रब हम तेरे फरमावरदार बंदे हैं शैतान ने अल चैलेंज दिया था अल्लाह को कहा था कि मेरे रब याद रखना मैं उन्हें ऐसा फुसलाऊंगा और बहुत सारों को तू ना पाएगा अब ये हमारे हाथ में है कि उस दिन वो शैतान खड़ा होकर या तो हमारे सामने कहेगा कि हम मैंने तो ये हरा दिया या हम अपने रब के सामने कह सकेंगे कि मेरे रब इसने बहुत कोशिश की मगर मुझे तेरा डर था मैंने इसका कहना नहीं माना अल्लाह में तोफ़ीक दे कि उसकी नेमतें पाने के बाद उसकी नेमतें खाने के बाद हम उसके शुक्रगुजार बंदे बने उसके कहने पर चलें खुद उसके कहने पर ज़िंदगी गुजारें अपने बच्चों को बीवी बच्चों को उस रास्ते पर चलाएं जो भलाई और खैर का रास्ता है इसके अलावा कामयाबी का कोई रास्ता नहीं तो करें याद रखें हर रोज हम देखते हैं कि हमारे से हमें तो अभी टाइम है कि हम सांस ले रहे हैं कितने ही लोग हमारे सामने से चले जा रहे हैं इस मंजिल पर हमें भी पहुंचना है इससे पहले कि वो वक्त आ जाए मैं और आप अपने रब के रास्ते पर चलें वो रास्ता जो फलाह का रास्ता है उसका कहना माने उसके अहकाम पर अमल करें और अपनी दीन और दुनिया संवार लें व मालल बला व आखिर दावाना अनुदल रबीआलमी